So hello everyone, a very good evening to all of you. So welcome to Science Math Point. Okay. So in this video we are going to start the syllabus ka first unit ka first chapter, relation and function. Okay, which is your very important. And for your board exam point of view, you will get kareeban 4 se 6 mark. Okay, from this chapter. So now we will start the chapter relation and function. So उससे पहले हम जानना चाहिए व्हाट इज द मीनिंग ऑफ ऑर्डर पेयर, ओके, एंड व्हाट इज द मीनिंग ऑफ कार्टेशियन प्रोडक्ट ऑफ टू सेट्स व्हिच हैव ऑलरेडी स्टार्टेड द क्लास 11th. ऑर्डर पेयर, ओके, ऑर्डर पेयर. सो ऑर्डर पेयर का मीन्स क्या है ना, ए पेयर कंसिस्टिंग टू एलिमेंट्स. द डेफिनेशन ऑफ ऑर्डर पेयर यू कैन राइट ऑल्सो एंड टेल यू a pair consisting two elements in a fixed order, in a fixed order. I'm taking suppose a comma b, okay, this is two elements, a pair consisting two elements in a fixed order, that's why you know the order pair. Suppose I'm taking 1 comma 2, it is also an order pair. I'm taking suppose 2 comma 3, it is also an order pair. Pair means consisting two elements. Okay, that's all. Next, already I've studied the concept of Cartesian product of two sets. Okay, Cartesian product of two sets. Okay, so Cartesian product of two sets means what? Suppose I am taking two sets A and B. Let A and B are two non-empty sets. Non-empty. Why I am taking non-empty? Because if there is no element, that is empty. So if there is no element, what can you do by taking that two sets? Okay, that's why it is should be non-empty. Then Cartesian product of A and B is defined as the definition. The Cartesian product of A and B is defined as the set of all possible order pair. Jitna ho sake, you have to collect the order pair. So A cross B equal to, you can write A comma B order pair, collection of all order pair, where small a belongs to capital A, small b belongs to capital B, which is set A, set B. Okay, so this is the meaning of Cartesian product of two sets. Okay, the collection of all order pair. But this is the small definition, the collection of all order pair or possible order pair. This is known as the Cartesian product of two sets. Okay, suppose if you want to calculate the B cross A, the order pair should be B comma A, not A comma B. That's why I am telling first, a pair consisting two elements in a fixed order. What is the meaning of fixed order? Fixed. This is the meaning. Okay, A element I think first. That means first set should be capital A. Here first set is capital B. That means first element should be B ka element. B set ka element, that is B. This is the meaning of fixed order. Okay. So B comma B cross A is what? B comma A such that B belongs to B, A belongs to B. This is also a definition of Cartesian. But you are right. You will write this only definition. Okay. Cartesian product of two sets. Clear? Already have started in the class 11 also. Now we will discuss the concept of relation. Okay. So after that, note it down also. Now we'll discuss about the concept of relation. Okay. So relation means what? Let A and B are two non-empty sets. Then the relation from A to B, relation from A to B is defined as what? The subset of Cartesian product of A and B. So just we have discussed Cartesian product of two sets. So what is relation? What are maybe the Cartesian product will come? Relation is the subset of Cartesian product of two sets. Subset. This is the main concept. Subset of Cartesian product of two sets. Acha. A cross B तो हम पता है how to calculate. देखो मैंने देखी example, इतने better question. What is the concept of relation? Let A equal to A comma B. B equal to, suppose I'm taking 2, 3. Now A cross B क्या होगा? A collection of all order pair. So A two के साथ A three के साथ B two के साथ B three के साथ. So total number of order pair is coming 4. 4 order pair is coming. Okay, because A में 2 element था, B में 2 element, 2 जब 4. Okay. So out of these 4 order pair, if I will choose one order pair, suppose I am choosing order pair, suppose first order pair A, I am choosing one order pair. So that is a relation. That is a relation, because relation is what? Subset of A cross B. Subset. That means out of these order pairs,
you will get one order pair, that may be two order pair, that may be three order pair, that may be four order pair. Usse jada nahi ho payega. That is the concept of regression. Suppose I am choosing a comma three or so. So I'm choosing out of these four, I'm choosing only two. That is also regression because it's a subset. Suppose I'm choosing three order pair. Out of these four, I'm taking three. That means all. It is also regression. Suppose I'm taking b comma three. I'm choosing all order pair. That is also regression. Means it's subset. Okay. So this is the concept of relation from A to B. The I am writing that is relation R such that A tends to B. Its meaning is what? Relation from A to B. Relation from A to B is this defined as the subset of Cartesian product of two sets. Okay. Similarly, देखो relation on A का meaning क्या है? On A. Let A be a non-empty set, single set. Then the relation from A to itself, A to A. This is the meaning of on A. On A. On A का meaning क्या है? A to A. Same definition as like A and B. The subset of Cartesian product of A and A. The subset of Cartesian product of A and B था. लेकिन यहाँ पे A and A. In place of B, just I'm taking A. This is the meaning of on A. Okay. So that is relation from A to A. This can be read as relation from A to A. It's defined as the subset of A and A. Okay. देखो same example I'm taking. Suppose A equal to AB. A equal to AB. Okay. So A to A means what? A cross A. Again A is multiplied with other set A. Same set A. So A comma B. Now calculate A cross A. So when you calculate A cross A, you are getting देखो A के साथ A B के साथ B A के साथ B B के साथ. Okay. Now you are getting four order pair. So out of these four order pair, if you choose one order pair or two or three or four, that is the meaning of relation on A. Relation on A. Suppose I am choosing from this order pair. Suppose I am choosing A comma A and B comma B. Okay. This can be relation or not? Yes, it is relation because these two pair belongs to A cross A. Out of these four order pair, two order pair I am taking. Okay, that is the meaning of relation on A. Clear? So I think you have got brief idea regarding the concept of relation. Okay. So before that, pause the video to note it down. So next we will discuss about types of relation. Okay. So dekho. Mainly there are three types of relation. One is your empty, universal and identity. Okay, so we'll discuss briefly. First, dekho empty relation. Dekho relation means what? Subset of Cartesian product of two sets. Empty relation, that means set A ka any element is not related with other element. Bas that is the meaning of empty. Empty relation matlab there is no pair. Relation means what? Relation means what? Pair. So empty matlab what? There is no pair will come. देखो, a relation R on A, relation R on set A is said to be empty relation. On A का meaning तो पता है, देखो, because on A का meaning क्या है? Set A to A. Okay, a relation R on A is said to be empty if no element of A is related with other element of A. Okay, that means there is no pair will come. Empty मतलब empty. Okay, so for example. देखो लेट a इक्वल टू आई एम टेकिंग एलिमेंट 1 2 3 ओके सो आई एम टेकिंग रिलेशन r इक्वल टू व्हाट a कॉमा b a b इज अ पेयर दिस इज अ रिलेशन सच दैट a माइनस b ग्रेटर देन 10 सो देखो यू हैव टू मेक सच टाइप ऑफ पेयर इन दैट पेयर द डिफरेंस बिटवीन टू एलिमेंट मस्ट बी ग्रेटर देन 10 देखो A equal to 1, 2, 3. First thing, tell me how many maximum possible pair will created? Bolo? 1, 2, 3. That means 3 elements means what? 3 by 3 into 3. So total number of pair will come what? 9. Because Cartesian product of A by A. A into A. A into A. How many pair will come? 9 pair. So out of 9 pair, relation is what? Subset of Cartesian product. So here relation is given a comma b will come where a minus b greater than 10. A minus b. Suppose I am taking a pair 1 comma 2 or 1 comma 3 or 2 comma 3 or 1 comma 1 or 2 comma 2 or 3. Jo below there are maximum 9 pair will come.
सो चूज ए पेयर हुज डिफरेंस ग्रेटर देन 10. कोई भी एक पेयर है क्या जो वो डिफरेंस करने से ग्रेटर देन 10 होगा? देखो वन वन टू ए पेयर. सो वन इज व्हाट? ए. बी इज व्हाट? टू. सो वन माइनस टू आज कमिंग माइनस वन, दैट इज नॉट ग्रेटर देन 10. सपोज वन थ्री डिफरेंस करो, यू विल गेट व्हाट? माइनस टू. थ्री वन करो कि टू वन करो, टू थ्री करो. सो उसको डिफरेंस करने से हमारा नंबर 10 से बड़ा नहीं होना चाहिए. ओके हो रहा है कि नहीं हो रहा है? That's why it is known as what? Empty relation. There is no single pair is coming. There is no single pair is coming. Okay? So this kind of relation is known as the empty relation. For all, AB belongs to A. देखो, AB belongs to A. A is what? B is what? AB belongs to A. A में जो भी है element, that is A comma B. Clear? Similarly, if you want to take another example, no problem. Suppose I am writing R equal to A comma B such that A minus B equal to 10. Suppose A minus B equal to 10. From this example, no problem. So choose a pair, subtract karo two elements, you are getting 10. Is there any pair? Is there any single pair? By subtracting two elements, you are getting 10? No. So this example is also considered for empty relation. Clear? So empty relation ka matlab kya hai na? You have to choose relation in such way that there is no single pair will come. Clear? Coming to next relation is universal relation. Universal matlab kya hai na? Total pair will come. So dekho, a relation R on set is said to be universal relation if every element of A is related to other element of A. On A ka meaning kya hai? On A ka meaning kya hai? A to A. Okay, so every element of A, suppose dekho, I am taking example A equal to 1, 2, 3. So every element of A, how many elements? 3 elements. So 1, 2, 3 is related with other element of A. So again, A is the same element 1, 2, 3. So every element of A is linked with other element. And 1, kiske saath relate hoga? Every element of other element, other A. So 1, 1 ke saath 1, 2 ke saath 1, 3 ke saath 2, 1 ke saath. So total pair will come. How many pair will come? 9 pair will come. So this kind of relation is known as a universal. Okay, so dekho, I am taking an example A equal to 1 2 3 such that R equal to A comma B such that A minus B less than 10. So you have to choose, so how many pair will come possible? 9 pair. So jitna bhi pair aayega na usko difference karo. Difference karne se kya hoga na, ye less than 10 hoga, 10 hoga. So dekho, 1 2 3 ye A, so again A equal to same 1 2 3. So how many pair will come? 9 pair. Dekho, check karo, 1 1 will come, 2 2, 3 3, 1 2, 1 3. So number of pair will come. So difference karo. Dekho, 1 - 1 0, which is less than 10. 2 - 2 0. 3 - 3 0, which is less than 10. 1 - 2 -1 less than 10. Clear? 1 3 less than 10. Subtract karo. Suppose 2 3 or 3 3 or 3 2, jo bhi bolo. All pair, जो 9 pair आ रहा है ना, और total 9 pair is less than 10. Okay? So that's why it is known as the universal relation. Keep in mind. So I am taking example here. A minus B less than 10 for all. AB belongs to A. Same AB is what? A ka element. Okay? So coming to last relation is your identity relation. Identity. So identity का मतलब क्या? हमारा identity मतलब हमारा प्रूफ. हम जो गले में डालते हैं ना आई कार्ड, दैट मीन्स व्हाट? आई कार्ड मीन्स आइडेंटिटी कार्ड. सो हमारा जो फेस का पिक्चर है ना, वही पिक्चर हमारा आई कार्ड में है. क्लियर है कि नहीं? हमारा डाटा, जो भी हमारा नेम, डेट ऑफ बर्थ, ऑल आर अवेलेबल इन आई कार्ड. दैट्स व्हाई आइडेंटिटी, जो भी एलिमेंट लोगे उसका ही इमेज आना चाहिए. देखो, ए रिलेशन आर ऑन ए इज सेड टू बी आइडेंटिटी इफ A belongs to R. This is main important. A belongs to R. For all A belongs to A. So what is A? Set A ka element. No problem. So dekho, for better understanding, I am taking example A equal to 1, 2, 3. So I am writing three relation. R1, R2, first relation, second relation, third. You can write number of relation. I am taking three relation. So out of these three relation, which relation is identity relation? Okay, we will check. So according to definition,
definition is telling what? If AA belongs to R, then we can tell this is identity relation. देखो R1 A equal to 1, 2, 3, so A में क्या है ना, small a is what? Element, so 1, 2, 3. R1 is written as 1, 1, 2, 2, 3, 3. Okay, on A का meaning है A to A. R2 is written 1, 1, 2, 2. R3 is 1, 1, 2, 2, 3, 3, 1, 3. So out of these three relations, which one is identity? Identity क्या है? R1 is written as 1, 1, 2, 2, 3, 3. So this relation is identity relation. Why? देखो, 1 का relation, 1 किसके साथ होगा? 1 के साथ, 2, 2 के साथ, 3, 3 के साथ. So this kind of, देखो, definition में क्या है? A belongs to R. Same element, 1, 1, 2, 2, 3, 3. देखो, R2 is given 1, 1, 2, 2. तुम बोलोगे सर, ये तो identity है, लेकिन नहीं है. क्योंकि, 1, 1 है, no problem. 2, 2 है, no problem. But set A में क्या है ना? 1, 2, 3. So 3 नहीं. 3 नहीं है, 1, 1, 2, 2 है. लेकिन क्या नहीं है ना? 3, 3 element नहीं. 3, 3 pair नहीं. That's why it is not an identity relation. Clear? Identity मतलब जितना भी element set A में है ना, उसी element का pair होना चाहिए. जितना element उतना pair आना चाहिए. बस इतने. No more, no less. ज्यादा आना चाहिए कि कम होना चाहिए? Only जितना भी element है ना उतना ही pair आना चाहिए. बस this is the identity. Okay? R3 में देखो 1, 1, 2, 2, 3, 3 है, लेकिन extra क्या है ना? 1, 3. This is not identity because how many pair is coming? 4 pair is coming. But how many elements are there? 1, 2, 3. 3 pairs. 1, 1 है, 2, 2 है, 3, 3. लेकिन extra क्या है ना? 1, 3. That's why it is not an identity. ज्यादा होने से नहीं हो रहा है एंड लेस होने से नहीं हो रहा है. ओके, सो आइडेंटिटी मतलब जितने भी एलिमेंट उतना ही पेयर होना चाहिए. ओके, सो दिस काइंड ऑफ रिलेशन इज नोन एज द आइडेंटिटी रिलेशन. ओके, सो बिफोर दैट पॉज द वीडियो टू नोट इट डाउन. अनदर एग्जांपल ऑफ आइडेंटिटी रिलेशन फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग, आई एम टेकिंग हियर व्हाट, लेट ए इक्वल टू ए बी सी डी, फोर एलिमेंट है. देखो ए बी सी डी, क्लियर? So I am writing four relations. So R1 is written AA, BB, CC, DD, AB. Okay. So first tell me R1 is identity or not? No. Because here four element hai. So identity matlab kya hai? AA aana chahiye, BB, CC, DD. Extra element is not allowed. Extra element is not allowed. That's why it is not an identity relation. Clear? R2 ko check karo. AA hai, BB hai. देखो CC नहीं है लेकिन DD है. सो CC, although there is no CC element pair, that's why it is not an identity relation. Identity मतलब सब हर element का हर pair होना चाहिए. ओके, R3 चेक करो, AA BB है, CC DD कहाँ है? नहीं है ना, इसलिए वो भी identity नहीं है. R4 चेक करो, AA है, BB है, CC है, DD है. ओके, सो जितना element है ना उतना pair भी है. ओके, that's why it is an identity relation. Okay, so this is the example of an identity relation. So also note it down. Okay, next we'll discuss special category of relation on A. Okay, so whatever we discussed, that was basic type of relation. Basic. Okay, so this kind of relation in your 12th standard course. According to your syllabus, you have to study this type of relation. This is main types. Okay, so the first is what? There are again three types of relations, but in your course you will discuss three types of relation: reflexive, symmetric, transitive. Okay, so the first thing we'll discuss about what is the meaning of reflexive relation. Okay, so reflexive relation is telling what? A relation R on A is said to be reflexive if AA belongs to R, AA belongs to R for all A belongs to A. देखो, this definition is also same as identity relation or not. Clear? So देखो, difference क्या है? Better by taking example, you can differentiate. What is the main difference between reflexive and identity? So for example, I have taken let A equal to 1, 2, 3. I have written four type of relations. Okay? Out of these four type of relations, which one is your identity relation? We will check. A reflex relation. We will check which one is a reflex relation. So R1 is written as 1, 1, 2, 2, 1, 2. So because this R1 is reflexive or not? Reflexive hai ki nahi?
देखो सेट में क्या ना वन टू थ्री, देखो थ्री एलिमेंट है ना, थ्री थ्री पेयर है नहीं, दैट्स व्हाई इट इज नॉट एन रिफ्लेक्सिव रिलेशन। रिफ्लेक्सिव क्या होना चाहिए, ए ए बिलोंग्स टू आर, जितना भी एलिमेंट है ना उतना पेयर होना चाहिए। कमिंग टू आर टू, वन वन है टू टू है लेकिन थ्री थ्री भी नहीं है, इट इज नॉट एन आइडेंटिटी रिफ्लेक्स रिलेशन। कमिंग टू आर थ्री, वन वन है टू टू है थ्री थ्री भी है, वन थ्री है टू वन है। सो देखो दिस रिलेशन इज रिफ्लेक्सिव रिलेशन, डोंट बी कंफ्यूज, दिस इज रिफ्लेक्स रिलेशन, क्योंकि वन वन है टू टू है थ्री थ्री है लेकिन एक्स्ट्रा पेयर एक्स्ट्रा वन थ्री टू वन, रिफ्लेक्सिव रिलेशन में एक्स्ट्रा पेयर चलेगा। दिस इज द मेन डिफरेंस बिटवीन आइडेंटिटी एंड रिफ्लेक्सिव। रिफ्लेक्स में क्या होना, अगर एक्स्ट्रा पेयर आएगा तो चलेगा, नो प्रॉब्लम, बट आइडेंटिटी में नहीं चलेगा। सो आर थ्री इज व्हाट, रिफ्लेक्सिव रिलेशन, इट इज व्हाट, इट इज रिफ्लेक्सिव रिलेशन बट नॉट आइडेंटिटी, इट इज नॉट आइडेंटिटी बट रिफ्लेक्सिव, कीप इन माइंड। कमिंग टू आर फोर, वन वन टू टू थ्री थ्री है, वन टू थ्री एलिमेंट है ना, वन वन टू टू थ्री थ्री, फर्स्ट थिंग बोलो ये आइडेंटिटी है कि नहीं, डेफिनेटली इट इज आइडेंटिटी, नो लेस नो एक्स्ट्रा। इट इज रिफ्लेक्सिव या नॉट, यस इट इज ऑल्सो रिफ्लेक्सिव। रिफ्लेक्स का मतलब क्या है ना, अगर एक्स्ट्रा पेयर आया तो चलेगा, नहीं आया तो चलेगा, लेकिन कॉम होने से नहीं चलेगा, बस इतना याद रखो। दिस देखो आर फोर इज व्हाट, देखो इट इज एन आइडेंटिटी, इट इज एन आइडेंटिटी रिलेशन ऑल्सो रिफ्लेक्सिव रिलेशन, बट आर थ्री क्या है ना, इट इज रिफ्लेक्स रिलेशन बट नॉट आइडेंटिटी। आइडेंटिटी का मतलब क्या है ना, नो लेस नो मोर, बट रिफ्लेक्स भी क्या है ना, एक्स्ट्रा, एक्स्ट्रा इज अलाउड, एक्स्ट्रा पेयर इज अलाउड, बट व्हाट आर मे बी द एलिमेंट गिवन इन सेट, दैट एलिमेंट का पेयर मस्ट होना चाहिए, देन एक्स्ट्रा इज अलाउड। डिफरेंस देखो, ओके सपोज हियर आर वन, देखो वन वन टू टू वन टू, दिस इज नॉट एन दिस इज नॉट आइडेंटिटी, ये आइडेंटिटी नहीं है, रिफ्लेक्स भी नहीं क्योंकि ना थ्री थ्री नहीं, थ्री थ्री नहीं, ओके अगर थ्री थ्री होगा तो इज इट रिफ्लेक्सिव आर नॉट, यस वन वन टू टू थ्री थ्री, एक्स्ट्रा क्या ना वन टू, इट इज रिफ्लेक्सिव, ओके सो आई हैव टेकन हियर आर वन, दैट्स व्हाई इट इज नॉट एन रिफ्लेक्सिव, इट इज नॉट रिफ्लेक्सिव बट इट इज रिफ्लेक्सिव। आर फोर इज व्हाट, रिफ्लेक्सिव ऑल्सो आइडेंटिटी, क्लियर। सो दिस इज द मीनिंग ऑफ रिफ्लेक्सिव रिलेशन, ओके सो पॉज द वीडियो, नोट इट डाउन। इसके रिलेशन इज व्हाट, सिमेट्रिक रिलेशन। सो सिमेट्रिक रिलेशन क्या है ना, ए रिलेशन आर ऑन ए इज सेड टू बी सिमेट्रिक, रिलेशन आर ऑन ए इज सेड टू बी सिमेट्रिक इफ, दिस इज द मेन डेफिनेशन, इफ ए बी बिलोंग्स टू आर, अगर ए बी बिलोंग्स टू आर है तो देन बी ए बिलोंग्स टू आर, अगर दिस पेयर है तो दिस पेयर ऑल्सो होना चाहिए, फॉर ऑल ए बी क्या है ना बिलोंग्स टू ए बी, क्या है ना सेट ए का एलिमेंट, बस इतना है। दिस इज द मेन, इफ ए बी बिलोंग्स टू आर देन क्या होगा ना, बी ए बिलोंग्स टू आर, सिमेट्रिक। देखो सपोज इन रिलेशन में क्या है ना, वन टू है, वन टू दिस इज ए एंड बी, क्या होना चाहिए, टू वन ऑल्सो अनदर पेयर होना चाहिए, ओके ए बी अगर है तो बी ए भी होना चाहिए। देखो बेटर अंडरस्टैंडिंग आई हैव टेकन एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल लेट ए इक्वल टू वन टू थ्री फोर, देखो सिमिलरली आई हैव रिटन फोर टाइप ऑफ रिलेशंस, देखो आर वन रिटन एज व्हाट, वन वन टू टू थ्री थ्री वन टू टू वन, सो देखो आर वन इज सिमेट्रिक रिलेशन और नॉट। देखो वन वन है, वन वन का रिवर्स क्या है, दिस इज ए बी, बी ए क्या होगा, वन वन का रिवर्स करो यू विल गेट वन वन, पेयर है नो प्रॉब्लम, टू टू का रिवर्स करो यू विल गेट टू टू, दिस पेयर ऑल्सो अवेलेबल, थ्री थ्री का रिवर्स करो यू विल गेट थ्री थ्री, नो प्रॉब्लम, वन टू का रिवर्स करो ये बी थोड़ा इंटरचेंज करो यू आर गेटिंग टू वन। देखो दिस रिलेशन, इन दिस रिलेशन टू वन टू का रिवर्स क्या है, टू वन है कि नहीं चेक करो, यस यहाँ पे है, ओके चलेगा। नेक्स्ट पेयर इज व्हाट, टू वन, टू वन का रिवर्स क्या है, वन टू है कि नहीं, यस दैट्स व्हाई इट इज व्हाट, सिमेट्रिक रिलेशन, दिस इज सिमेट्रिक। आर टू चेक करो, वन वन है टू टू है
वन वन का रिवर्स क्या है, वन वन है, टू टू का रिवर्स क्या है, टू टू, थ्री फोर, थ्री फोर का रिवर्स क्या है, फोर थ्री, देखो फोर थ्री है कि नहीं, यस, फोर थ्री का रिवर्स क्या है, थ्री फोर, देखो थ्री फोर है कि नहीं, क्लियर। कमिंग टू टू थ्री, टू थ्री का रिवर्स क्या है, थ्री टू, देखो चेक करो थ्री टू है क्या, थ्री टू इज पेयर, नो, दैट्स वाई इट इज नॉट एन सिमेट्रिक रिलेशन। ओके, सिमेट्री का मतलब क्या है ना, ए बी अगर है तो बी ए होना चाहिए। कमिंग टू आर थ्री, आर थ्री में देखो क्या है ना, वन वन, देखो वन वन का रिवर्स करें वन वन खुद, ओ टू टू का सेम, थ्री थ्री का रिवर्स सेम थ्री थ्री, फोर फोर का सेम फोर फोर, कमिंग टू वन थ्री, वन थ्री का रिवर्स क्या होगा ना, जस्ट इंटरचेंज, थ्री वन, देखो थ्री वन पेयर है क्या, नहीं है, दैट्स वाई इट इज नॉट एन सिमेट्रिक रिलेशन। सिमेट्रिक का मतलब रिवर्स अगर ए बी है तो बी होना चाहिए, इट इज नॉट एन ऑल्सो सिमेट्रिक रिलेशन बिकॉज वन थ्री है लेकिन थ्री वन नहीं है। कमिंग टू आर फोर, आर फोर क्या है ना, वन वन का रिवर्स क्या, सेम वन वन, टू टू का टू टू, थ्री थ्री का रिवर्स क्या, थ्री थ्री, फोर फोर का फोर फोर, इट इज एन, इट इज अ सिमेट्रिक रिलेशन। ओके, सो अगेन चेक करो आर फोर आइडेंटिटी रिलेशन है कि नहीं, क्लियर, यस इट इज एन आइडेंटिटी रिलेशन, वन वन टू टू, बिकॉज सेट में क्या फोर एलिमेंट है, वन टू थ्री फोर, देखो वन वन टू टू थ्री, ये आइडेंटिटी, ये रिफ्लेक्सिव है कि नहीं, दिस रिलेशन इज रिफ्लेक्सिव और नॉट, रिफ्लेक्स का मतलब क्या, सेम आइडेंटिटी लेकिन एक्स्ट्रा होने से भी चलेगा, सो ये तो एक्स्ट्रा नहीं है, ये आइडेंटिटी मतलब ये भी रिफ्लेक्सिव है। सिमेट्री है कि नहीं को बोलो, यस इट इज ऑल्सो सिमेट्रिक रिलेशन। ओके, कमिंग टू आर थ्री, देखो ये आइडेंटिटी है कि नहीं बोलो, दिस रिलेशन इज आइडेंटिटी नॉट, आइडेंटिटी क्या नहीं है, क्योंकि एक्स्ट्रा है, ये नॉट आइडेंटिटी, ये आइडेंटिटी नहीं है। रिफ्लेक्सिव है कि नहीं बोलो, यस इट इज रिफ्लेक्सिव, क्योंकि जितना भी एलिमेंट है उतना पेयर है लेकिन एक्स्ट्रा भी है, नो प्रॉब्लम, इट इज रिफ्लेक्स रिलेशन। ये सिमेट्रिक तो नहीं है, ये दिस रिलेशन इज नॉट सिमेट्रिक रिलेशन। ओके, दिस आर टू इज नॉट रिफ्लेक्सिव, क्योंकि थ्री थ्री नहीं है, फोर फोर नहीं है, देखने से पता चल जाता है ये रिफ्लेक्सिव नहीं है, आइडेंटिटी नहीं है एंड सिमेट्रिक नहीं है। दिस रिलेशन वन वन टू टू थ्री थ्री फोर फोर नहीं है, मतलब ये रिफ्लेक्सिव भी नहीं है, आइडेंटिटी भी नहीं। ओके, सो इन दिस वे यू कैन इजिली चूज व्हिच रिलेशन इज आइडेंटिटी और सिमेट्रिक और रिफ्लेक्सिव। ओके, सो दिस वॉज योर रिफ्लेक्सिव रिलेशन। ओके, सो पॉज द वीडियो टू नोट इट डाउन। टाइप ऑफ रिलेशन इज व्हाट, ट्रांजिटिव रिलेशन। ओके, सो देखो दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट अंडरस्टैंडिंग रिलेशन, तो मेन थिंग इज हाउ कैन यू अंडरस्टैंड। ओके, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, रिलेशन आर ऑन ए इज सेड टू बी ट्रांजिटिव इफ ए बी बिलोंग्स टू आर, बी सी बिलोंग्स टू आर, देन क्या होना चाहिए, ए सी बिलोंग्स टू आर होना चाहिए, फॉर ऑल ए बी सी बिलोंग्स टू ए। देखो ए बी बिलोंग्स टू आर, बी सी बिलोंग्स टू आर, एंडिंग में क्या है ना बी है, स्टार्टिंग में क्या होना चाहिए बी होना चाहिए, एंडिंग बी स्टार्टिंग बी, सो रिजल्ट क्या होना चाहिए, फर्स्ट एंड लास्ट ए सी होना चाहिए। अगर ए दो पेयर है, अगर दिस टू पेयर आर इन रिलेशन, देन थर्ड पेयर मस्ट बी देयर, इफ थर्ड पेयर इज नॉट, दैट इज नॉट ट्रांजिटिव। ओके, सो फॉर ऑल ए बी सी बिलोंग्स टू, ए बी सी क्या है ना सेट का एलिमेंट। देखो फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग आई एम टेकिंग एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल लेट ए इक्वल टू वन टू थ्री फोर, आर वन इज गिवन दिस, आर टू आर थ्री आर फोर आर फाइव, सो फाइव रिलेशन आई एम टेकिंग। सो फर्स्ट देखो आर वन जो गिवन है ना वो ट्रांजिटिव है कि नहीं, फर्स्ट थिंग देखो वन वन है, वन वन है, एंडिंग क्या है वन, देखो अकॉर्डिंग टू डेफिनेशन अगर ए बी है बी सी है देन ए सी होना चाहिए, एंडिंग बी है स्टार्टिंग बी है कि नहीं देन ए सी होना चाहिए। देखो एंडिंग क्या है वन है, स्टार्टिंग में वन है क्या नहीं है, नो प्रॉब्लम, एंडिंग देखो टू है, स्टार्टिंग देखो टू है क्या कहा, यस यहाँ पे टू स्टार्टिंग है, सो एंडिंग टू स्टार्टिंग टू, सो नेक्स्ट पेयर क्या होना चाहिए, फर्स्ट एंड लास्ट, फर्स्ट एंड लास्ट क्या है ना टू थ्री, नेक्स्ट पेयर विल कम व्हाट टू थ्री, देखो टू थ्री पेयर है कि नहीं, देखो दिस पेयर इज टू थ्री, ध्यान से सुनो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट रिलेशन आई एम टेलिंग। देखो एंडिंग क्या है ना टू, स्टार्टिंग क्या है ना टू। ओके, सो देखो ए बी बी सी क्या होना चाहिए, ए सी, देखो टू एंड थ्री, सो टू थ्री पेयर है कि नहीं अंदर, यस नो प्रॉब्लम। नेक्स्ट पेयर इज व्हाट, दिस पेयर एंडिंग क्या है थ्री, स्टार्टिंग क्या है थ्री, देखो है कि नहीं,
सो क्या होना चाहिए, फर्स्ट क्या है ना टू, लास्ट क्या है ना फोर, सो पेयर विल टू कॉमा फोर। देखो इन दिस रिलेशन टू पेयर, टू फोर पेयर है कि नहीं, नो देखो, सो एसी पेयर दैट मीन्स टू एंड फोर, थ्री एंडिंग थ्री स्टार्टिंग, बट टू फोर, टू फोर इज नॉट बिलोंग्स टू आर वन, दिस इन दिस रिलेशन टू फोर इज नॉट देयर, दैट्स व्हाई इट इज नॉट ट्रांजिटिव, इट इज नॉट ट्रांजिटिव। ट्रांजिटिव कब होगा, जब ए बी होगा, बी सी होगा, देन ए सी मस्ट बी देयर। ओके सो देखो यहां पे ए बी है, दिस इज ए बी, दिस इज बी सी, लेकिन ए सी नहीं है, टू फोर नहीं है, दैट्स व्हाई इट इज नॉट ट्रांजिटिव। ट्रांजिटिव कब होगा, जब ए बी है, बी सी है, देन ए सी होना चाहिए। दिस इज वेरी इंटरेस्टिंग। कमिंग टू आर टू, देखो वन वन है, एंडिंग क्या है ना वन, स्टार्टिंग देखो वन है कि कहा, यस हियर इज स्टार्टिंग वन, सो देखो एंडिंग वन, स्टार्टिंग वन, सो रिजल्ट क्या होना चाहिए, फर्स्ट एंड लास्ट, फर्स्ट लास्ट क्या है वन एंड फोर, देखो वन फोर, वन फोर पेयर है कि नहीं, यस चेक करो, डोंट बी कंफ्यूज, रिजल्ट क्या होना चाहिए वन फोर, वन फोर पेयर है कि नहीं, यस नो प्रॉब्लम। कमिंग टू नेक्स्ट पेयर, एंडिंग क्या है टू, स्टार्टिंग टू है कि, अगर नहीं है तो नो प्रॉब्लम, अगर नहीं है तो नो प्रॉब्लम। एंडिंग क्या है थ्री, स्टार्टिंग क्या थ्री है, चेक करो, नहीं है नो टेंशन। ध्यान से सुनो, रिलेशन का दिस रिलेशन का डेफिनेशन टेलिंग, अगर दिस टू पेयर है तो थर्ड पेयर मस्ट आना चाहिए, अगर सिंगल पेयर है, दिस पेयर इज नॉट अवेलेबल, व्हाई नॉट, व्हाई टेकिंग टेंशन, डोंट टेक हेडेक टू चेक ट्रांजिटिव नॉट। अगर दिस टू पेयर इज अवेलेबल इन रिलेशन, यू हैव टू चेक थर्ड पेयर, अगर दिस पेयर अवेलेबल, दिस पेयर इज नॉट अवेलेबल, व्हाई गो टू थर्ड पेयर, नो टेंशन, ओके डोंट गो थर्ड पेयर, अगर सिंगल पेयर है तो, ओके सो दैट्स व्हाई देखो टू एंडिंग है, स्टार्टिंग टू है क्या, सो डोंट टेक हेडेक थर्ड पेयर टू द थर्ड पेयर। अगर दो पेयर है तो थर्ड पेयर टेंशन है, थर्ड पेयर है कि नहीं, अगर थर्ड पेयर नहीं है तो ये ट्रांजिटिव नहीं होगा, क्लियर। दैट्स व्हाई आई एम टेलिंग टू एंडिंग है, लेकिन देखो टू स्टार्टिंग है क्या, सो डोंट टेक हेडेक, थ्री एंडिंग में है, देखो थ्री इन एनी पेयर स्टार्टिंग में नहीं है, नो टेंशन। फोर एंडिंग में है, फोर स्टार्टिंग है क्या, नो टेंशन। देखो दिस पेयर एंडिंग में वन था, ये वन में है, सो क्या होना चाहिए, फर्स्ट एंड लास्ट, फर्स्ट लास्ट क्या है वन फोर, वन फोर है, यस सो दैट्स व्हाई इट इज ट्रांजिटिव रिलेशन। समझ पाए पा रहे हैं नहीं, सो दिस इज ट्रांजिटिव रिलेशन। कमिंग टू आर थ्री, देखो आर थ्री में इंटरेस्टिंग क्या है, देखो दिस पेयर एंडिंग में क्या है टू, स्टार्टिंग में टू है क्या, सो अगर स्टार्टिंग में टू नहीं है तो व्हाई आर टेकिंग हेडेक, ओके सो यू हैव टू चेक दैट दिस टू पेयर है कि नहीं, अगर दिस टू पेयर है तो थर्ड पेयर चेक करो, अदरवाइज डोंट टेक हेडेक। एंडिंग में क्या है टू है, स्टार्टिंग में टू है क्या, नो, सो दैट्स व्हाई नो, डोंट टेक टेंशन। कमिंग टू सेकेंड पेयर, सेकेंड पेयर में एंडिंग में क्या है फोर, स्टार्टिंग में फोर है क्या, अगर नहीं है तो ये ऑटोमेटिकली ट्रांजिटिव रिलेशन, ऑटोमेटिक ट्रांजिटिव रिलेशन। देखो रिवर्स में सोचो, ट्रांजिटिव कब नहीं होगा, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, ट्रांजिटिव व्हेन द रिलेशन इज नॉट ट्रांजिटिव, ट्रांजिटिव कब नहीं होगा, जब दिस टू पेयर है, थर्ड पेयर नहीं, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, दिस टू पेयर ए बी होगा, बी सी होगा, लेकिन ए सी नहीं होगा, देन यू कैन टेल दैट इज नॉट ट्रांजिटिव, अगर अदरवाइज ऑल आर ट्रांजिटिव। ध्यान सुनो, सो देखो एंडिंग में टू, स्टार्टिंग में टू नहीं है, इट इज ट्रांजिटिव ऑटोमेटिक। एंडिंग में फोर, स्टार्टिंग में फोर नहीं है, मतलब इट इज ट्रांजिटिव, डोंट बी कंफ्यूज। ट्रांजिटिव कब नहीं होगा, जब बी एंडिंग में होगा एंड सेकेंड पेयर का बी स्टार्टिंग में होगा, अगर तो ये एंडिंग में क्या है टू है, स्टार्टिंग में टू नहीं है, ये एंडिंग में क्या है फोर है, लेकिन स्टार्टिंग में फोर नहीं है, दैट्स व्हाई इट इज ऑटोमेटिक ट्रांजिटिव। ओके कमिंग टू आर फोर, क्या है ना देखो द फर्स्ट पेयर क्या वन वन है, एंडिंग क्या है वन, स्टार्टिंग देखो वन कहाँ है, नहीं है, सो डोंट टेक हेडेक, अगर एंडिंग में वन स्टार्टिंग नहीं है तो डोंट व्हाट व्हाई टेक टेंशन। कमिंग टू सेकंड पेयर, सेकंड पेयर एंडिंग क्या है देखो टू, टू देखो कहाँ स्टार्टिंग में है क्या, यस हियर टू इज स्टार्टिंग, सो एंडिंग टू, स्टार्टिंग टू, दैट्स मीन्स व्हाट इज आंसर, फर्स्ट लास्ट इज कमिंग, देखो फर्स्ट क्या है टू थ्री, सो टू थ्री मस्ट बी कम, देखो टू थ्री पेयर है कि नहीं दिस रिलेशन में, देखो है ना, नो प्रॉब्लम। कमिंग टू थर्ड पेयर, थर्ड पेयर एंडिंग क्या है थ्री, स्टार्टिंग कहाँ देखो थ्री है कि नहीं,
यस देखो दिस इज स्टार्टिंग थ्री एंडिंग थ्री स्टार्टिंग थ्री, सो क्या होना चाहिए फर्स्ट एंड लास्ट, फर्स्ट क्या थ्री, लास्ट में क्या वन, सो थ्री वन होना चाहिए। देखो थ्री वन पेयर अंदर है कि नहीं, यस इट इज ऑल्सो थ्री वन पेयर। कमिंग टू लास्ट दिस रिले पेयर एंडिंग क्या है फोर, स्टार्टिंग फोर है क्या, सो अगर नहीं है तो नो टेंशन। देखो दिस पेयर ऑल्सो एंडिंग क्या है थ्री, स्टार्टिंग थ्री है क्या, यस देखो स्टार्टिंग थ्री है। ओके सो देखो क्या होना चाहिए फर्स्ट लास्ट टू वन पेयर क्या होना चाहिए टू वन, देखो टू वन है क्या, नहीं है, दैट्स व्हाई इट इज नॉट ट्रांजिटिव रिलेशन। और इफ सिंगल कंडीशन इज नॉट सेटिस्फाइड इट इज नॉट ट्रांजिटिव रिलेशन। देखो एंडिंग थ्री है स्टार्टिंग थ्री है लेकिन टू वन पेयर नहीं है, ओके दैट्स व्हाई इट इज नॉट ट्रांजिटिव। कमिंग टू आर फाइव वन वन देखो टू टू थ्री थ्री फोर फोर, सो देखो एंडिंग वन स्टार्टिंग वन नहीं है, डोंट टेक हेडेक। एंडिंग टू स्टार्टिंग टू नहीं है, नो टेंशन। एंडिंग थ्री स्टार्टिंग थ्री नहीं है, नो टेंशन। एंडिंग फोर स्टार्टिंग फोर नहीं है, नो टेंशन। दैट्स व्हाई इट्स ऑटोमेटिकली इट इज ट्रांजिटिव रिलेशन। क्लियर, सो दिस इज द कॉन्सेप्ट ऑफ ट्रांजिटिव रिलेशन। देखो लास्ट रिलेशन दिस इज आइडेंटिटी और नॉट, फर्स्ट चेक करो आइडेंटिटी, यस इट इज आइडेंटिटी। ओके देखो रिलेशन इन सेट में क्या है ना वन टू थ्री फोर आइडेंटिटी मतलब क्या वन वन होना चाहिए, टू टू थ्री थ्री फोर फोर नो प्रॉब्लम। चेक करो इट इज रिफ्लेक्सिव या नॉट, यस इट इज ऑल्सो रिफ्लेक्सिव। इट इज सिमेट्रिक या नॉट, सिमेट्रिक मीनिंग ए बी एंड बी ए देखो है कि नहीं, इट इज ऑल्सो सिमेट्रिक। इट इज ट्रांजिटिव या नॉट, यस इट इज ट्रांजिटिव। सो दिस काइंड ऑफ रिलेशन इज ऑल राउंड रिलेशन। ओके दिस इज आइडेंटिटी, रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक एंड ट्रांजिटिव। कमिंग टू दिस आर फोर रिलेशन चेक करो ये आइडेंटिटी है क्या, नहीं है क्योंकि एक्स्ट्रा पे है, लेकिन रिफ्लेक्सिव होगा नहीं होगा चेक करो। रिफ्लेक्स क्या मतलब क्या, एक्स्ट्रा इज अलाउड, देखो वन वन टू टू थ्री थ्री फोर लेकिन एक्स्ट्रा भी है, सो इट इज नॉट आइडेंटिटी बट इट इज रिफ्लेक्सिव। सिमेट्रिक होगा नहीं चेक करो, सिमेट्रिक, सिमेट्रिक मतलब ए बी एंड बी ए, वन वन का रिवर्स वन वन, टू टू का थ्री थ्री का फोर फोर का सेम रिवर्स, टू थ्री का रिवर्स क्या है थ्री टू है क्या, देखो नहीं है, इट इज नॉट सिमेट्रिक। ओके एंड ऑल्सो इट इज नॉट ट्रांजिटिव। देखो दिस पेयर इज आइडेंटिटी नो, रिफ्लेक्सिव नो, सिमेट्रिक वन टू है लेकिन टू वन नहीं है, दैट्स व्हाई इट इज नॉट सिमेट्रिक। ओके सिमिलरली चेक करो आर टू में, देखो आर टू में वन वन टू टू थ्री थ्री ये आइडेंटिटी है क्या, नहीं है क्योंकि फोर फोर नहीं है, रिफ्लेक्सिव है क्या, नहीं है क्योंकि फोर फोर नहीं है। सिमेट्रिक क्या है, देखो वन वन का रिवर्स वन वन, टू टू का टू थ्री थ्री का थ्री थ्री, वन फोर का रिवर्स क्या होगा फोर वन, फोर वन हियर फोर वन इज नॉट अवेलेबल, दैट्स व्हाई इट इज नॉट सिमेट्रिक, इट इज नॉट सिमेट्रिक। क्लियर, कमिंग टू आर वन रिलेशन देखो वन वन टू टू थ्री टू थ्री थ्री फोर, सो ऑटोमेटिकली वी कैन टेल इट इज नॉट आइडेंटिटी, नॉट रिफ्लेक्सिव। देखो चेक करो सिमेट्रिक टू थ्री है लेकिन थ्री टू नहीं है, इट इज नॉट सिमेट्रिक। ओके एंड ऑल्सो नॉट ट्रांजिटिव। Clear? So in this way you can easily tell which relation is symmetric, reflexive and transitive. Okay? And last I want to tell, last is your what? Equivalence relation. Yaad rakho, equivalence relation. So equivalence relation kya hai na? If a relation is reflexive, a relation R is said to be equivalence if it is what, reflexive, okay, symmetric, also transitive. ओके तो ध्यान दो लास्ट शॉर्ट टर्म, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ रिफ्लेक्सिव रिलेशन, रिलेशन आर सेड टू बी रिफ्लेक्सिव इक्विवेलेंस इफ इट इज ऑल, दैट मींस रिफ्लेक्सिव होगा, सिमेट्रिक एंड ट्रांजिटिव। इफ ऑल आर सेटिस्फाइड देन वी कैन टेल दैट रिलेशन इज व्हाट, इक्विवेलेंस रिलेशन। ओके सो फॉर दिस वीडियो दिस इज योर इंट्रोडक्शन रिगार्डिंग द रिलेशंस एंड types of relations and basic kind of relations which already identity, empty, universal, okay? So before that, pause the video to note it down, okay? I think all of you clear regarding the types of relations, okay? So if you feel enjoy the video, so just to like and share, also subscribe my channel, okay? So to get more update on that video, clear? So after that, I'm keeping, bye-bye, take care.